Okay. All of you are here, I guess. Yep. So this is lecture number 6. Hello, ha. Very good question. Sure. Abhi tak khali tumhi question puch raha aur koi nahi puch raha hai. Bol raha hai, the blood was alive like the dog. And like the dog, it wanted to hide away and cover itself from the fearful cold. It's a very, very good metaphor. Kind of not exactly a metaphor, because like use kar le, simile hai. So bol raha, jaise dog jinda hai na, hamare sharir ka blood bhi jinda tha. So jaise dog chup jana cha raha tha, jaise dog ko bilkul maja nahi aa raha hai us winter mein apne aap ko ghumane ka, waise hamara body ka blood bhi nahi ghumna cha raha hai. Obviously blood is a non living thing, lekin usko compare kiya gaya hai ki the blood was also reluctant. Blood bol raha, main bhi nahi ghumna chahta bhai, blood ko bhi lag raha hai bhai kahin chupchap se aake baith jao, it is so cold. बट नाउ इट एब्ड अवे एंड सैंक डाउन ऑन द रिसेप्ट ऑफ हिज बॉडी. बोला जब वो 4 miles of an hour चल रहा था, तब तो पंपिंग ऑफ द हार्ट हो रहा था और ब्लड सब जगह जा रहा था, डिस्ट्रीब्यूट हो रहा था, लेकिन क्योंकि वो अभी बैठ गया है तो ब्लड भी जो है पंप करना बंद कर दिया है और कैसा लग रहा है कहीं छुप गया ब्लड. ओके, द ब्लड आल्सो डजंट वांट टू ट्रैवल इन दिस कोल्ड. एम आई क्लियर? यस सर. अच्छा, हमारे बॉडी में एक्सट्रीम पॉइंट्स कौन से होते हैं सर? वैसे आपने बता दिया था. हां, द हेड होगा, यहां एक्सट्रीम पॉइंट होगा और ये लेग का, ये सब सारे एक्सट्रीम पॉइंट्स होंगे. तो तुम मालूम है जब हम लोग का ब्लड फ्लो रुकता है ना, सबसे पहले ये सारा पॉइंट डेड हो जाता है, नम हो जाता है. ठीक है, the extremities, head and leg were the first to feel its absence. So blood yahan par aana band ho gaya, yahan pe flow hona band ho gaya, ye pura ka pura numb ho gaya uska head. His wet feet froze the faster. Ab uska feet pehle froze tha because wet hai. And his exposed fingers numbed the faster, though they had not yet begun to freeze. Ab ye freeze nahi hua hai, lekin pura numb ho gaya hai. Thoda der ke baad freeze ho jayega to usme jaan nahi rahegi, usko katwana padega. Okay, nose and cheeks were already freezing. ऑलरेडी उसका नोज क्योंकि एक्सपोज्ड है, ठीक है, नोज और चीक जो है उसका एक्सपोज्ड पोर्शन है बॉडी का, वो ऑलरेडी फ्रीज करना चालू कर दिया. व्हाइल द स्किन ऑफ ऑल हिज बॉडी चिल्ड एज इट लॉस्ट इट्स ब्लड, बट ही वाज सेफ. लेकिन अभी वो मरा नहीं, सेफ है. टोज एंड नोज एंड चीक्स वुड ओनली बी टच्ड बाय द फ्रॉस्ट, फॉर द फायर वॉज बिगनिंग टू बर्न विद स्ट्रेंथ. ठीक है, ही वॉज फीडिंग इट विद ट्विग्स द साइज ऑफ हिज फिंगर. In another minute, he would be able to feed it with branches the size of his wrist. And then he could remove his feet foot gear. And while it dried, he could keep his naked feet warm by the fire, rubbing them at first, of course, with snow. Okay, ab yahan par kya bol raha hai? Ki uska wo safe hai. Wo safe kyun hai? Kyunki maine tum logo ko wo diagram mera chala gaya, last mein dikha raha tha abhi. Usne pehle foundation banaya. Okay, yahan par usne sab twigs woods dali. Okay, uske baad usne ek bark dala. Okay. And now actually the fire has started. ठीक है, हल्का हल्का फायर जो है वो जलना चालू हो गया. अब वो क्या कर रहा है? पहले वो छोटे छोटे ट्विग्स डालेगा उसके अंदर. ठीक है, छोटे छोटे ट्विग्स डालेगा उसके अंदर में, फिर थोड़ी बड़ी बड़ी बोन्स बने, क्या नाम है, लकड़ी डालेगा साइज ऑफ हिज रिस्ट. उससे क्या होगा, थोड़ा देर के बाद ये फायर पूरा आग पकड़ लेगा और वो बच जाएगा. फिर वो अपने आप को गर्म कर सकता है, इंजॉय कर सकता है, उसमें लिट्टी छोला बना सकता है. ठीक है, टिकिया विकिया बना के रखते अपना खाएगा बढ़िया से, कोई प्रॉब्लम नहीं है. ठीक है, तो उसको लग रहा है, खुशी हो रहा मन में, चलो बच जाऊंगा मैं. ठीक है, तो अच्छा लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि देयर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ बीइंग सेफ. मैंने तुमको पहले ही बताया यहाँ पर एक ट्री था, एक ट्री है यहाँ पर जिसके ऊपर पूरा स्नो है. ठीक है, ये याद रखना, पूरा स्नो एकदम क्लैड है, ये पूरा स्नो लेडन है, एकदम स्नो पूरा यहाँ जमा हुआ है. और ये भाई साहब क्या कर रहे हैं? वैसे तो सही कर रहा है, ये क्या कर रहा है, इसके साइड से वो ट्विग्स को टान रहा है. ठीक है, एक तो यहाँ पे जितने भी छोटे छोटे जो होंगे ना, हर्ब्स एंड श्रब्स होंगे, उसको यहाँ से टांग रहा है, उसको यहाँ से पुल अप कर रहा है, प्लक कर रहा है और सीधा फायर में डाल रहा है. फेयर इनफ, ठीक है, जल्दी हो जाए काम. द फायर वॉज अ सक्सेस, ही वॉज सेफ, बच गया. ही रिमेंबर्ड द एडवाइस ऑफ द ओल्ड टाइमर ऑन द सल्फर क्रीक एंड स्माइल्ड. अब उसको उस बूढ़े की बात याद आ रही है. ठीक है, उसने क्या बोला था, ओल्ड पर्सन ने क्या बोला था, कि इतने विंटर में अकेले नहीं ट्रैवल करना चाहिए. आई कैन नॉट सी द वीडियो ऑफ एनी ऑफ यू, व्हाई? माय जॉन सर. हां, नवीन विक्रम इज देयर. आई कांट सी द वीडियो ऑफ नवीन, आई कैन नॉट सी द वीडियो ऑफ विचल,
शौर्य तुम लोग को क्या लगता है, तुम लोग बहुत हैंडसम है, तुम लोग का वीडियो कोई देख लेगा तो तुम लोग क्या हो जाएगा, मेरे से ज्यादा सुंदर तुम सर, सर मेरी भी ऑन है सर वीडियो, क्या सर मेरी भी ऑन है वीडियो, हाँ तुम तो बीच में गायब हो गया था सर, वो एक एक मिनट बस वो वायर ईयरफोन पर दिक्कत आ गई थी। नवीन तुमको क्या लगता है तुम मेरे से ज्यादा सुंदर है, मैं इतना सुंदर हूँ मैं क्या करूँ, है ना नहीं सर नजर पड़ जाएगा तुमको वैसी वीडियो में लोग देख लेंगे तो नहीं सर फायर मेरे पास बहुत बड़ा अभी अभी सॉरी मेरे को क्या बोला मालूम है, मेरे को तो पर्सनल उसने टेक्स्ट भेजा बोला सर आप मेरा वीडियो बना दिए नवीन का काहे नहीं बना रहे, है ना, तो सॉरी बना देंगे टेंशन ना लो, तुम्हारी कंप्लेंट हम रजिस्टर कर रही हैं, कोई भी बदमाशी करेगा तो वीडियो अपलोड कर देंगे हम, टेंशन ना लो। नहीं सर मैंने तो कुछ भी नहीं बोला आपको, जाने मेरी जाने पर हां लेकिन मैंने देखा था YouTube पे सर, सबसे सबसे ज्यादा मजे तो विक्रम ही ले रहा था उसमें, इसका भी वीडियो बनाएंगे टेंशन ना, इसका भी बनेगा एक्टर वीडियो, चलो आगे बढ़े जल्दी से बहुत इंपॉर्टेंट है। अब उसने वो जो ओल्ड मैन है उसके बारे में सोच रहा है कि अरे क्या बेकार एडवाइस दिया, देखा मैं तो अकेले हूँ फिर भी मैंने अकेले अपने आप फायर खड़ी कर ली, ठीक है, एंड ही स्माइलिंग द ओल्ड टाइमर हैड बीन वेरी सीरियस इन लेइंग डाउन द लॉ दैट नो वन मस्ट ट्रैवल अलोन इन द क्लॉन्डाइक आफ्टर 50 बिलो, सबने उसने ओल्ड मैन ने बोल दिया था कि इससे बिलो जब 50 से नीचे टेम्परेचर जाएगा तो किसी को भी वहां पर ट्रैवल नहीं करना है, पर ये आदमी जो है ना उसका मौकरी बना रहा है, उसका मजाक उड़ा रहा है, ठीक है, बोला देखो मैं तो अकेले ही हूँ और मैंने फायर भी चालू कर लिया। वेल हियर ही वॉज ही हैड हैड द एक्सीडेंट, अब वो बोला देखो मेरा एक्सीडेंट हुआ, ही वॉज अलोन बट ही हैड सेव्ड हिमसेल्फ, ठीक है, दोस ओल्ड टाइमर्स वेर रादर वुमेनिश, वो बोला वो ओल्ड टाइमर जैसा कावड़ था, डरपोक था, ठीक है, सम ऑफ देम ही थॉट ऑल अ मैन हैड टू डू वाज टू कीप हिज हेड एंड ही वॉज ऑल राइट, बोला आदमी अगर स्मार्ट रहे, आदमी पैनिक नहीं करे तो वो कहीं से भी किसी भी सिचुएशन से लड़ सकता है, तो बेसिकली वो उस ओल्ड टाइमर का एडवाइस को पूरा का पूरा निग्लेक्ट कर रहा है और बोल रहा है कि वो बिल्कुल फालतू एडवाइस दिया था, ऐसा नवीन करता है, नवीन किसी का एडवाइस नहीं सुनता, नवीन को लगता है वही हीरो है, ठीक है, वो जो चाहे वो कर सकता है, सर क्या है सर बोलने से थोड़ा ना होगा, मेरे बोलने से ना नवीन नहीं सर ऐसा नहीं है, अच्छा ठीक है, अभी तुम लोग के सामने इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्लॉन्डाइक वो जगह का नाम है, अलोन इन द क्लॉन्डाइक आफ्टर 50 बिलियन, ठीक है, ओके एक बार रीचेक भी कर लेना, ठीक है, मे बी लेकिन आई एक बार रीचेक भी कर लेना, ठीक है, आई विल चेक इट अगेन, ओके, अच्छा, एनी मैन हु वाज अ मैन टू ट्रैवल अलोन, फॉर एनी पर्सन जो मैन इनफ होगा ही कुड ट्रैवल अलोन, ठीक है, बट इट वॉज सरप्राइजिंग द रैपिडिटी विद विच हिज चीक्स एंड नोज वेयर फ्रीजिंग, तो बोरा ये काफी सरप्राइज लग रहा है कि भाई ठीक है सब कुछ एवरीथिंग इज ओके बट स्टिल जितनी जल्दी से वो फ्रीज कर रहा है उसको इस बात पे डर लग रहा है, एंड ही हैड नॉट थॉट हिज फिंगर्स कुड गो लाइफलेस इन सो शॉर्ट अ टाइम, माने द रैपिडिटी माने जो स्पीड से वो ठंडा हो रहा है ना वो उसको थोड़ा सा एंग्जाइटी हो रहा है उसको कि व्हाई आई एम गेटिंग फ्रीज सो क्विकली, उसका फिंगर पूरा लाइफलेस हो गया था, लाइफलेस दे वर फॉर ही कुड स्कार्सली मेक द मूव टुगेदर टू ग्रिप अ ट्विग, माने इतना उसका हाथ फ्रीज हो गया ना कि वो कुछ उठा भी नहीं पा रहा, माने इमेजिन करो इफ योर फिंगर गोज लाइक दिस कैन यू पिक अप समथिंग, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू पिक अप ना, यस सर यस सर, ठीक है, एंड दे सीम रिमोट फ्रॉम हिज बॉडी एंड फ्रॉम हिम, और उसको कभी कभी तो ऐसा फील हो रहा है ना कि ये फिंगर उसकी बॉडी का पार्ट भी नहीं है, उसकी बॉडी से बहुत दूर है, माने इतना नम हो गया वो फिंगर्स, व्हेन ही टच्ड अ ट्विग ही हैड टू लुक एंड सी वेदर और नॉट ही हैड होल्ड ऑफ इट, माने जब वो ट्विग को उठाता है तो उसको सेंसेशन नहीं आ रहा कुछ भी, उसको देखना पड़ रहा आइस से कि हाँ उठाया है, माने ही कुड माने उसका ब्रेन उसका जो फिंगर का जो सेंसेशंस है और जो ब्रेन में जो न्यूरॉन्स जाएंगे वो आपस में कंपैटिबल ही नहीं है, उसको समझ भी नहीं आ रहा, तो उसको बाय साइट कंफर्म करना पड़ रहा है कि सही में ट्विग उठाया है, ठीक है, द वायर्स वर प्रीटी वेल डाउन बिटवीन हिम एंड हिज फिंगर्स एंड, माने उसके बीच में जो कनेक्शन है वो काफी लूज हो गया है, ऑल ऑफ विच काउंटेड फॉर लिटिल, देयर वॉज लेकिन बोला इस सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता, माई फायर इज ऑन, ठीक है, देयर वॉज द फायर स्नैपिंग एंड क्रैकलिंग एंड प्रॉमिसिंग लाइफ, ठीक है, यहाँ पे कोल्ड विथिन नहीं चल रहा है, याद है कोल्ड विथिन तुम लोग को, yes, sir, वो तो अपना लॉग्स ही नहीं दे रहे थे, वो लोग तो लकड़ी नहीं दे रहा था सर, हाँ,
There was the fire snapping and crackling and promising life with every dancing flame. He started to untie his mukhazins, apna jo garam juta hai. They were coated with ice. The thick German socks were like sheets of iron halfway to the knees. And the mukhazin strings were like rods of steel, all twisted and knotted as by some conflagration. Matlab, uska jo itna tight ho gaya na, freeze ho gaya hai, ki uske jo laces hai, shoe laces hai, wo bhi ekdam kade kade ho gaye, to khul nahi rahe hain. ठीक है, उसके जो सॉक्स है ना वो भी पूरे फ्रीज हो गए, उतर नहीं रहे हैं. ठीक है, तो वो उसको खोल नहीं पा रहा है अपना जो जो उसका जो लेसेस जो वो आपस में जो भिड़ गए, माने आपस में जो ट्विस्ट हो गए, उसको खोल नहीं पा रहा है. ठीक है, ऑन कॉन्फ्लेग्रेशन का मतलब होता है काइंड ऑफ वॉर. ठीक है, तो उसने क्या किया, जब लेसेस नहीं खुल रहे, क्या किया उसने, ही थॉट कि मैं इसको काट दूंगा. फॉर अ मोमेंट ही टक्ड विद हिज नम फिंगर्स, देन रियलाइजिंग द फॉली ऑफ इट, ही ड्रू हिज शीथ नाइफ, बट बिफोर ही कुड कट द स्ट्रिंग्स इट हैपेंड. ठीक है, बोरा, लेकिन इससे पहले कि वो अपने जूतों का स्प्रिंग्स खोलता, कांड हो गया. क्या हो गया सर? हाँ बोलो. ऊपर से आइस गिर गई सर. ये सेकंड लास्ट लाइन में दे रखा है, देन रियलाइजिंग द फोली ऑफ इट. सर फोली का क्या मतलब? फोली ऑफ इट, फोली, फोली मतलब बेवकूफी. ओके सर, माने गलती. उसको ये समझ में नहीं आ रहा कि खुलेगा नहीं वो, क्योंकि इतने टाइट हो गए, फ्रीज हो गए ना, वो खुलेंगे नहीं उसके हाथ. उसका फिंगर में तो जान भी नहीं है. अरे अगर आपको सूलेस खोलना है तो आपको फिंगर को बेंड करना पड़ेगा, कॉमन सेंस. अगर आप बेंड नहीं करोगे तो कैसे खोलोगे? लेकिन फिंगर तो पूरे टाइट हो गए, तो आप कैसे खोलोगे नॉट? तो उसको लगा बस नाइफ लो और नाइफ से काट दो, देयर इज नो अदर वे. फायर तो चल ही रहा है, हम एक बार फायर में हाथ दे देंगे तो एवरीथिंग विल बी नॉर्मल. ठीक है, लेकिन तभी कांड हो गया. क्या कांड हो गया? उससे एक बहुत बड़ा गलती हो गया. क्या गलती हुआ कि वो जो फायर जलाया था ना, वो इस पेड़ के नीचे जलाया था. ठीक है, और वो बार बार पेड़ के नीचे से ट्विग्स टान रहा था. ठीक है, उसके वो क्या नाम है, श्रब्स टान रहा था. तो जब वो टान रहा था तो वो पेड़ हिल रहा था, हल्का हल्का तो होगा ना मूवमेंट, अंडरस्टैंड? वो हल्का हल्का मूवमेंट हो रहा है, लेकिन बहुत हल्का मूवमेंट हो रहा था, तो वो रियलाइज नहीं कर रहा था, बट देयर वॉज अ मूवमेंट. ठीक है, तो ये एक तो गलती उससे क्या हुआ, बट इट हैपेंड. It was his own fault, or rather his mistake. He should not have built the fire under the spruce tree. पहला काम, उसको fire tree के नीचे नहीं लगाना चाहिए. समझा नवीन? कभी picnic पर जाएगा तो कभी भी fire जो है वो tree के नीचे मत लगाना. ठीक है, किसी friend के नीचे लगाना. अरे joke है, joke. Friend के नीचे मत लगा देना. ठीक है, तो he should not have built a fire under the spruce tree, he should have built it in the open, usko open banana chahiye, but it had been easier to pull the twigs from the brush and drop them directly on the fire. usko kya laga, navin ki tarah wo bhi lazy tha, usko laga yahi se taan lenge fatafat aur dal denge uske andar mein, hai na, kaun itna dur jayega, open mein kaun lagayega. theek hai, and he kahan gaya, now the fire under which he had done this carried a weight of snow on its boughs. the boughs ka matlab hota branches. No wind had blown for weeks. यहाँ से काफी दिन से विंड गई नहीं है, तो उसके जो ब्रांचेस है ना वो ओवरलोड हो गए हैं, किससे, स्नो से. ठीक है, Each time he had pulled a twig, he had communicated a slight agitation to the tree. An imperceptible, imperceptible का मतलब हो गया which cannot be noticed. तो जब भी वो twig टान रहा था, the tree was actually shaking. ठीक है, So far as he was concerned, but an agitation sufficient to bring about the disaster. High up in the tree, one bough capsized its load of snow. अब क्या हुआ? हिलते हिलते ऊपर वाले ब्रांच का जो स्नो है वो क्या हुआ, वो नीचे वाले ब्रांच पे गिरा. ठीक है, ठाक, नीचे वाले ब्रांच का क्या हुआ, वो उसके नीचे वाले पे गिरा, ठाक. और ये वाला कहां गिरा, सीधा उसके फायर पे आके गिर गया. ओ भगवान, ओ मागो, हलो रे बाबा, एटा तो गेलो, आर की करबो दादा, पड़े गेलो रे भाई, आर पाच्ची ना मा काली दिव्य, आर पाच्ची ना, एटा पड़े गेलो रे, एखन की हबे बोल तो सर, एखन की हबे, आर आर की हबे, आर किछु हबे, खेला शेष, खेला हबे, क्या मतलब है, माने अब ये ऊपर से गिर गया सारा, जितना भी वो जो स्नो था वो सारा का सारा फायर के ऊपर में गिर गया. अब क्या होगा? सॉरी सर, वो फायर बुझ गई. वो फायर क्या होगी, और जोर जलने लगेगी? नहीं नहीं, बुझ गई वो, बुझ गई.
और अपन ने क्या बोला था कि वहां पर वन चांस मिलेगा आपको, अगर वो आपका चांस फेल हो गया तो आपकी उल्टी गिनती चालू, ठीक है? इसको तो चांस मिलकर भी प्रोसेस कंटिन्यूड स्प्रेडिंग आउट एंड इन्वॉल्विंग द होल ट्री, इट ग्रू लाइक एन एवलांच एंड इट डिसेंडेड विदाउट वार्निंग अपॉन द मैन एंड द फायर, एंड द फायर वाज ब्लॉटेड आउट, वेयर इट हैड बर्नड वाज अ मेंटल। वहां पर क्या बचा हुआ था? खाली एक कवरिंग, पूरा का पूरा स्नो वहीं पे गिरा हुआ है, जहां पर उसका घर था वहां पर अभी पूरा स्नो का वो गिरा हुआ है, अ फ्रेश एंड डिसऑर्डर्ड स्नो, पूरा स्नो से गिर गया वो। द मैन वॉज शॉक्ड, द शॉक इज अंडरस्टेटमेंट, उसको समझ में आ गया उसका डेथ बेल बज गया है। इट वॉज एज दो ही हैड जस्ट हर्ड हिज ओन सेंटेंस ऑफ डेथ, फॉर अ मोमेंट ही सैट एंड स्टेड एट द स्पॉट वेयर द फायर हैड बिगन। तुम लोग अगर ये एक्सपीरियंस करना है तो मैथ्स का पेपर आता है ना, बहुत जन के पास मैथ्स का पेपर आता है, मैथ्स का पेपर देखते तुम लोग ऐसे ही रहते ये क्या है, ये तो किया नहीं था कभी, सर कहाँ है, हेल्प कीजिए सर। आउट ऑफ द पर्सन, वो जो तुम लोगों को मैथ्स का पेपर का जो शौक लगता है ना, वही शौक इसको लगा, एक और टाइट लगा ना, शौक लगा। तो इसको भी सब बेचारे का जितना भी फायर है वो सारा बुझ गया, ठीक है? बेचारा क्या करेगा, फॉर अ मोमेंट ही सेट एंड स्टेड एट द स्पॉट वेयर द फायर हैड बीन, देन ही ग्रू वेरी काम, फिर बेचारा शांत हो गया, क्या करेगा। अब उसको फिर याद आ रहा है, पापा सही बोलते थे, पापा हमारे बूढ़े जरूर हैं पर पापा की बात बिल्कुल सही थी, perhaps the old timer on the sulfur creek was right, if he had only had a trail mate he would have been in no danger now, aur agar iske sang koi friend hota to definitely uska pair to pani mein nahi gira tha, to wo isse better position mein hota to wo fire bana sakta tha iske liye, to agar aapka partner hota to aapka partner aapko yahan se bacha leta, isme fayda kya hota na, jaise ek partner aage ja raha hai ek partner piche ja raha hai, theek hai? तो अगर आगे वाला पार्टनर को एक्सीडेंट हो भी जाता है तो पीछे वाला पार्टनर उसको बचा सकता है, ठीक है नहीं? लेकिन अगर आप अकेले ही हो और आपके संग ही एक्सीडेंट हो गया तो फिर आपको बचाएगा कौन? अंडरस्टूड सर? हाँ यस सर, ये ऊपर फर्स्ट पैराग्राफ की लास्ट लाइन है, वेयर इट हैड बर्न वाज अ मेंटल ऑफ फ्रेश एंड डिसऑर्डर्ड स्नो, सर इस लाइन से क्या मीनिंग है? ये फायर मेंटल ऑफ मेंटल का माने होता है कवरिंग, मेंटल मतलब कवरिंग, माने यहाँ पर फायर जल रही थी उसकी, ठीक है? ये फायर जल रही थी उसकी, अब वहां पर आके क्या गिरा, वहां पे आके पूरा का पूरा स्नो गिर गया, और ये स्नो तो कोई माने ऐसा माने ये स्नो तो कोई सिस्टम से नहीं गिरेगा, कोई ज्योमेट्रिकल शेप तो लेगा नहीं, तो ये हाफजेटली गिरा कहीं भी, तो वो जगह पूरी स्नो से भर गई। अंडरस्टूड? ओके सर। If he had only had a trail mate, he would have been in no danger now. The trail mate could have built the fire. Well, it was up to him to build the fire over again. अब क्या करना पड़ेगा उसको? फिर से? Now there is no choice, ना? You have to rebuild the fire. तो ये बहुत हिम्मत वाली बात है कि उस लड़के के अंदर एक पॉजिटिव चीज क्या है कि वो गिव अप नहीं कर रहा, वो सेकेंड टाइम ट्राई कर रहा है फायर बनाने के लिए, एंड दिस सेकेंड टाइम देर मस्ट बी नो फेलियर, बोला अब ये फेल नहीं हो सकता। Even if he succeeded, he would most likely lose some toes. उसको ये समझ में आ गया कि अगर वो फायर बना भी लेगा तभी भी उसका एक दो उंगली तो कटेगा ही कटेगा, क्योंकि एक दो उंगली तो फ्रीज हो गया, टाइम अप, क्या हो गया उसका? टाइम अप हो गया। Now the question is about life and death. ठीक है, चलो क्या नाम है दिया, read from here. हाँ सर। Read slowly and loudly. Such were his thoughts, but he did not sit and think them. He was busy all the time. They were passing through his mind. He made a new foundation for a fire, this time in the open, when no treacherous tree could blot it out. Next, he gathered dry grasses and tiny twigs from the high water flotsam. He could not bring his fingers together to pull them out, but he was able to gather them by the handful.
वेरी गुड, स्टॉप हियर. किसी को कोई एक्सप्लेनेशन चाहिए इस पैराग्राफ में? नो सर. सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है. वो आदमी के संग अच्छी बात क्या है? इज पॉजिटिव ना, उसने बोला मैं फिर से फायर बनाऊंगा. वेरी गुड. और इस बार ओपन बनाऊंगा, पेड़ के नीचे नहीं बनाऊंगा. ठीक है, आई वोंट रिपीट माय मिस्टेक. ठीक है, उसने फिर वो प्रोसेस चालू किया. उसने छोटे छोटे जो डेब्रीज है और जो छोटा छोटा उसको जो मॉसेस रबिश मिल रहा था उससे उसने फिर से बेस बनाने का कोशिश किया. बट देयर वाज अ प्रॉब्लम दिस टाइम. एंड व्हाट वाज द प्रॉब्लम वाज उसके फिंगर बहुत ज्यादा स्टिफ हो गए. ठीक है, सो इट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर हिम टू होल्ड ऑन एनीथिंग. अंडरस्टूड? चलो यहां से. इन दिस वे ही गॉट मेनी रॉटन ट्विग्स एंड बिट्स ऑफ ग्रीन मॉस दैट वर अनडिजायरेबल. But अच्छा, wait a minute. Rotten twigs, ठीक है, and bits of green moss. अब हो क्या रहा है? पहले जब वो अपने फायर के लिए क्या नाम है वो सब ट्विग्स कलेक्ट कर रहा था तो वो सारे ड्राई वाले यूज कर रहा था. ठीक है, वो सारे ड्राई ट्विग्स को लेकर आ रहा था. एंड दैट वॉज पॉसिबल बिकॉज ही कुड बेंड हिज फिंगर्स. उस टाइम उसके फिंगर थोड़े काम कर रहे थे तो वो अपने चॉइस का उठा पा रहा था. अभी प्रॉब्लम क्या हो रहा है? उसके फिंगर्स काम नहीं कर रहे तो उसको ही हैज टू पिक इट अप लाइक दिस. ओके, सो व्हेन यू आर पिकिंग समथिंग फ्रॉम दिस यू कैन नॉट चूज ना, इट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर यू टू चूज देम. अंडरस्टूड? तो इस बार जब वो अपने सारे कलेक्शन कर रहा था ड्राई ग्रासेस को तो उसके संग रॉटन ट्विग्स भी आ जा रहे थे और ग्रीन मॉस भी आ जा रहे थे. तो रॉटन माने सड़ा हुआ ट्विग जो कि गीला होता है और ग्रीन मॉस जो होता है उसके अंदर भी काफी मॉइस्चर होता है. इट इज नॉट गुड फॉर द फायर. तो आपको फायर से इस सब चीज को अलग रखना है. पर वो क्या कर रहा था बेचारा? अब वो ऐसे उठा रहा है और अगर वो फायर में डाल देगा तो ये ग्रीन मॉस और रॉटन ट्विग्स उसके लिए एक एनिमी है. समझ में आ गया? उसके लिए अनडिजायरेबल है. अंडरस्टूड? यस सर. बट ही कांट डू एनीथिंग ना, ही कैन नॉट डू एनीथिंग. ही डजंट हैव अ चॉइस. उसके फिंगर्स काम नहीं कर रहे हैं. ठीक है, चलो आगे. ही वर्क्ड मेथोडिकली even collecting an armful of the larger branches to be used later when the fire gathered strength. And all the while, the dog sat and watched him, a certain yearning wistfulness in its eyes, for it looked up upon him as the fire provider and the fire was slow in coming. So, wo dog jo hai, wo bhi dur baitha hua tha. Uske andar bhi thoda expectation jaga hua hai. वो सोच रहा है हे इंसान आग जला ले, आग जला लेगा तो मजा आ जाएगा. तो वो उससे एक्सपेक्ट कर रहा है कि ये आदमी आग जलाएगा. एक बार तो फेल हो गया लेकिन वो डॉग भी एक्सपेक्टेंट है बिकॉज उसको भी बहुत ठंड लग रहा है और उसको पता है ये जो आदमी है यही उसको फायर प्रोवाइड कर सकता है. ठीक है, चलो आगे. When all was ready, the man reached in his pocket for a second piece of birch bark. He knew the bark was there and though he could not feel it with his fingers, he could hear its crisp rustling as he fumbled for it. अब वो क्या किया उसके पास? एक सेकंड, इसका मतलब समझाओ मेरे को. क्या मतलब हुआ इसका? नवीन, tell me what is the meaning of this paragraph. सर, उसका हाथ इतना फ्रीज हो गया कि इसको मालूम नहीं था पॉकेट के अंदर रखा हुआ है पर फिर भी वो फील नहीं हो रहा पर लेकिन उसका जगह वो खाली उसका साउंड सुन सकता है. अरे परफेक्ट, वाह नवीन वाह, वेरी गुड बॉय. हमको तो लगा तुम सो रहे हो, तुम तो जागे हुए हो. वाह नवीन वाह, इसी बात पर तुमको एक क्रैकल मिलती है. नहीं, डेरी मिल्क सिल्क जाओ खरीद लो और खा लो. आगे. चलो चलो हानी यहाँ से. ट्राई एज ही वुड ही कुड नॉट क्लच होल्ड ऑफ इट. And all the time in his consciousness was the knowledge that each instant his feet were freezing. This thought tended to put him in a panic, but he fought against it and kept calm. Very good. Yeah, iska matlab bataiye. Sorry, explain this paragraph. Try as he would, he could not clutch hold of it. Sir, as he was trying. नहीं read नहीं करना है, मतलब बताना है क्या? सपना देख रहा था क्या? भूल नहीं जाना तू. पैराग्राफ पढ़ के भूल नहीं जाना. नहीं सर, वो हाँ मतलब इसका मतलब ये कि जैसे वो सर्च कर रहा था तो
जैसे उसकी फिंगर से तो सेंसेशन चला ही गया था, वो कुछ फील भी नहीं कर पा रहा था क्योंकि वो नंब हो गई थी कोल्ड की वजह से, टेम्परेचर लो था, बॉडी का वो ब्लड का सर्कुलेशन नहीं था, तो इसलिए वो उनको होल्ड ही नहीं कर पा रहे थे क्योंकि उसकी फिंगर्स ही मूव नहीं हो रही थी वो। ये तो नवीन बता दिया था पिछले पैराग्राफ में था। नहीं नहीं ये आप सर यही तो पूछ रहे हो, ट्राई एज ही कुड नॉट क्लच होल्ड ऑफ इट, वो पहले का था सर। ये तो फंस गया। नहीं सर वो उसने, आप नवीन से पूछ लो, वो उसने रसलिंग वाला बताया था। अरे ये बताओ ना मेरे को इसका क्या मतलब हुआ यहाँ से यहाँ। एक मिनट। हाँ सर वही तो बता रहा हूँ मैं। क्या बता रहे हो तुम? ट्राई एज ही वुड से सर, वो जितना भी ट्राई करना पा रहा था वो उनको बर्च मार्क को वो अपने हाथ में होल्ड ही नहीं कर पा रहा था क्योंकि उसके अरे वो खत्म हो गया। आगे में क्या लिखा है वो बताओ, आगे क्या है? हाँ रीड कर लो, रीड कर लो, चलो रीड कर लो, रीड करके बताओ, चलो कोई बात नहीं सर। अब जैसे जैसे उसकी वो फीट फ्रीज होती जा रही थी और उसको लग रहा वो पैनिक होता जा रहा था, लेकिन लेकिन वो काम रहा, मतलब वो उसने टेंशन नहीं लिया, वो काम रहा। हाँ जैसे तुम पैनिक हो गए ना, जैसे वो भी पैनिक हो गया, ठीक है, लेकिन तुम घबरा गए, वो घबराया नहीं, ठीक है, लेकिन मैं तो सही बता रहा था ना, उसको समझ में आ रहा था कि मैं फंस गया हूँ, तुमको भी समझ में आ गया तुम फंस गए, लेकिन तुम घबरा गए, फंसा नहीं मैं, ठीक है, तो वो पैनिक हो रहा था, वो पैनिक हो रहा था, ठीक है, कोई बात नहीं, चलो ध्यान से पढ़ो, कोई बात नहीं मत करो, ठीक है, इतना सारा अच्छा अच्छा क्वेश्चन पूछ रहे थे, फिर क्या हुआ, भूख लग गया तुमको? नहीं सर। ओ, नहीं सर, सब डेरी मिल्क से सब समझ में आ रहा था तुमको, तुम भी खरीद के खा लो। नहीं सर वो नहीं, मैं अब आपने इतना अच्छा समझा रहे थे मेरे को, सब समझ में आ रहा था। क्या क्या समझ में आया? वही सर जहां तक अभी तक तो सब। चलो सुनो, अब उसको क्या हो रहा है ना, आस्ते आस्ते उसको ये रियलाइज तो हो रहा है कि समथिंग इज गोइंग रॉन्ग, ठीक है, ये तो समझ में आ ही रहा है, इज एन एक्सपीरियंस ट्रैवलर, और उसको ऐसा लग रहा है कि मेरा टाइम खराब हो रहा है, लेकिन अच्छी बात क्या है, वो ट्राई कर रहा है अभी भी, ठीक है, और उसको ये सारे जो थॉट्स है ना, नेगेटिव थॉट्स, वो आ रहे हैं उसको कि मैं फ्रीज हो जाऊंगा, मेरा पैर फ्रीज हो जाएगा, हाथ फ्रीज हो जाएगा, ये सारे थॉट्स आ रहे हैं और उसको पैनिक भी हो रहा है, लेकिन फिर भी वो लड़ रहा है, वो अपने आप को मेंटली पीस करने का कोशिश कर रहा है, विच इज अ गुड थिंग टू डू, he can't do anything else, okay, chalo dhani yahan se padho, he pulled on his mittens with his teeth and thrashed his arm back and forth, beating his hands with all his might against his sides. He did this sitting down and he stood up to do it, and all the while the dog sat in the snow, its wolf brush off a tail curled around warmly over its forefeet, its sharp wolf ears pricked forward intently as it watched the man. Okay, Vikram. Sir, a question is, sir, mitten ka matlab? Abhi tum log jaao, baad mein baat karenge. Abhi chal, bahut chalu hai. Isko lag raha sir kahin humse nahi pooch le, to sir se ek question puchho pehle. When you can't convince people, confuse them. अरे बच्चे सर किसको बोल रहे हो? चलो विक्रम समझाओ, he pulled. Sir, sir, this is saying that he was sitting and he pulled his mittens, means he pulled his gloves with his mouth like this with his teeth, and he just and one second he thrust his arms back forth beating his hand with all the might against his side. So what do you mean by this, sir? Beating his hands with all might against his... देख रहा सॉरी खाली तो अकेला नहीं है सब, हीरो है यहाँ पे। नहीं सर लेकिन ये मेरे को पता है, ये हाथों को मार रहा था, जो ये हाथों को जोर जोर से मार रहा था अपनी, जिससे कि सेंसेशन वापस आए। लाइक समथिंग लाइक दिस, मैं तो नीचे नहीं दिखा पा रहा, ही जस्ट ट्राइज टू लाइक क्लैप या अपने आप को बीट कर रहा, हाथ को जैसे कर रहा है, जिससे क्या नाम है, सेंसेशन वापस आ जाए। आगे okay, he did this sitting down and stood up to do it. Okay, so he did, he was sitting his hand on the ground while he was sitting, and the dog not on the ground, on his body, on his thighs, on his legs, against his sides likha hai na, apne hi body ke side mein maar raha hai, I don't see, and his dog was watching him on the side. Yes, fir aage the dog sat in. तुम लोग पैराग्राफ समझ में नहीं आता तुम लोग को, तो नहीं समझ में आता रोक लिया करो ना सर को कि सर यहाँ तक नहीं समझ में आ रहा,
बेचारा सॉरी खाली डांट खाता है, तुम लोग सबका वो हाल है, सबसे अच्छा एक्सपीरियंस वही कर रहा है, सबसे ज्यादा क्वेश्चन भी सॉरी पूछ रहा है, गुड सॉरी। हमेशा याद रखो जिस लड़के के पीछे में पड़ गया ना उसका भविष्य अच्छा है, क्या समझा? सर का आशीर्वाद मिलता है फिर, याद रखना सर जिसके पीछे पड़ गए तो तुम लक्की है कि सर का ध्यान है। यू आर वन ऑफ द रेयरेस्ट गाय जिसका नाम मुझे पहली बार में याद हो गया है, वरना मुझे किसी का नाम याद नहीं होता जल्दी से। जो मेरे प्यारे बच्चे हैं, जो मेरे करीब है, मेरे को सिर्फ उनका ही नाम याद होता है, और मेरे को तेरा नाम याद हो गया है तो तू सोच ले यू आर इन अ गुड बुक्स। अंडरस्टूड? ओके श्योर, कैन यू एक्सप्लेन दिस फ्रॉम हियर? श्योर, कैन यू एक्सप्लेन? सर इट्स वुल्फ, वुल्फ ब्रश ऑफ अ टेल, यहां से सर, यहां से इट्स अ वुल्फ ब्रश ऑफ अ टेल। हां, ही सेड डिड दिस सिटिंग डाउन एंड ही स्टूड अप टू डू इट। हां, माने पहले बैठ के हाथ मार रहा था फिर वो खड़ा होकर मार रहा था, उसके बाद सर जैसे वो हाथ मार रहा था तो बैठ के भी कर रहा था थाईस पर और खड़े होके भी कर रहा था वो, एट द सेम टाइम सर जो उसका वो डॉग था साथ में जैसे हस्की ब्रीड का था वो, तो वुल्फ वुल्फ ब्रश ऑफ अ टेल, तो जो उसकी टेल थी वो उसने जब वो बैठा था तो उसको कवर कर लिया सारी तरफ से जिससे कि वो हीट लूज ना करे। एंड वेरी गुड, माने वो जो डॉग था, कहने का मतलब मैं समझाता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो डॉग तो नेचुरल है ठीक है, उसको तो पता है कैसे बचाना है, तो उसने अपने आप को छोटा सा एरिया में कडल कर लिया और अपने जो टेल है वो अपने ऊपर कवर कर ली लाइक अ ब्लैंकेट ठीक है, तो डॉग तो सेफ हो गया, उसने अपने आप को गर्म रख लिया। ये बात देख के ना आदमी को और गुस्सा आ रहा है, गुस्सा आएगा ना कि मैं यहाँ ठंड से मर रहा हूं और तूने अपने आप को कवर कर लिया ठीक है, और जो वुल्फ है कवर करने के बाद भी वो अपना अटेंशन पोजीशन में उस आदमी को देख रहा सर, उस आदमी के कान खड़े हो गए थे, उसके कान खड़े हो गए थे, वो ध्यान से देख भी रहा नहीं सर, प्रिक अपने कान को खड़ा करके सुन रहा था और इंटेंटली देख रहा था, क्यों क्यों देख रहा था सर, वो देख रहा था ना भी क्या कर रहा है, दो कारण से देख रहा था, दो कारण से देख रहा था, पहले तो ये देख रहा था सर, एक तो ये था कि वो देख रहा था कि ये एक मिनट लड़की उसको बोले दो क्या नाम है, क्या नाम है, धानी, धानी धानी बोलो। हाँ सर, वो था ना कि उसको भी फायर चाहिए था, उसको भी फायर चाहिए था, नंबर वन, नंबर टू, और नंबर टू थोड़ा सा उसका केयर भी कर रहा था ना, थोड़ा सा केयर भी कर रहा था कि ये क्या क्या वायलेंट पोजीशन में है बेचारा, माने थोड़ा सा उसको डर भी लग रहा था, उसको देख भी रहा था कि इसको गर्मी कैसे मिलेगी ठीक है, तो वो ये भी देख रहा था कि फायर जला रहा है कि नहीं जला रहा है, एंड ही वाज एक्चुअली लिटिल कंसर्न्ड अबाउट हिम आल्सो लिटिल ठीक है, तो वो देख रहा था क्या क्या एक्शन कर रहा है भाई, तो वो सर दूर भी रहना चाहता है क्योंकि ही वाज वेरीड अबाउट हिज, ही वाज वरीड अबाउट हिज एक्शन ओके, बहुत वेरी था उससे वो ठीक है। चलो एंड द मैन, धानी रीड। एंड द मैन एज ही बीट एंड थ्रेस्ट विद हिज आर्म्स एंड हैंड्स felt a great surge of envy as he regarded the creature that was warm and secure in its natural covering. Yes, Avichal, what is the meaning of this paragraph? Hello? Ah, network kharab hai na, pata humko. Pata. Ana, Avichal, network kharab ho gaya na tumhara? Nahin, sir, network sahi hai mera. अच्छा नेटवर्क सही है तो बताइए क्या इसका मतलब सर, मतलब जब वो अपना हाथ और पैर झड़का रहा था उसको मतलब एक मतलब झटका जैसा लग रहा था, ग्रेट सर्ज ऑफ एनर्जी। हां हां, उसके घर में अर्थक्वेक आ रहा था ना, उसी के नीचे तो आया। नहीं सर, मतलब झटका लग गया, वो जो सेंसेशन आ रहा था सर, सर मैं आई सेंसेशन, तो मेरे पास में नहीं है वरना सेंसेशन तेरे गाल पे होता, अभी इतना सुंदर सेंसेशन होता ना, पूरा ऊपर से नीचे अर्थक्वेक बन जाता तू, और वंदा रिक्टर स्केल में भी तेरा शेकिंग आता 9 पॉइंट समथिंग, इतना जोरदार थप्पड़ पड़ता, यही समझ मारत रहे। हां श्योर, बताइए। ये सर सर्ज ऑफ एनवी से इसका मीनिंग है फीलिंग ऑफ जेलस, वो जेलस फील कर रहा था क्योंकि वो कर्ल करके बैठ गया, वो डॉग है उसके ऊपर कोट है, तो वो ये देख रहा था कि तो गॉड गॉड ये क्रिएचर को ऐसा बनाया है कि वो सर्वाइव कर सकता है अपना फर ये सब के ऊपर, और हम है कि मतलब हमको दिक्कत हो रहा है यहां पर। Exactly. So he was not very happy with the dog. He was actually feeling jealous. Okay? Samajh mein aaya? Shaking, earthquake. Kya kya bol raha tha ye? Bach gaya tu offline mein. Nahi, sorry, online mein. Nahi to. Jaane, meri jaane man ho jata. Haan, mera gaana ka tha. Babuji, dheere chalna. Kahan pahunche hum log? Dhani, read. Yes, sir.
After a time, he was aware of the first faraway signals of sensation in his beaten fingers. The faint tingling grew stronger till it evolved into a stinging ache that was excruciating. Excruciating means बहुत ज़्यादा, enormous. Excruciating. Which the man hailed with satisfaction. ये मैं explain कर देता हूँ, तुम लोगों को बोलूँगा time waste होगा, तुम लोग बोल नहीं पाएगा, मैं बोलता हूँ. ठीक है, वो कंटिन्यूसली अपना हाथ को बैंग कर रहा था ना, वो अपने हाथ को मार रहा था जोर जोर से. थोड़ी देर के बाद क्या हुआ, उसके हाथ में सेंसेशन आया. ठीक है, सेंसेशन हुआ फिंगर्स में, लेकिन थोड़ा सा टिंगलिंग सेंसेशन हुआ पहले, उसके बाद जोर से टिंगल हुआ, उसके हाथ में दर्द भी हुआ. दर्द तो हो गई ना, इतना बेचारा फ्रीज हो गया था हाथ को, और उसके अंदर में हाथ में एक एक्सक्रूसिएटिंग पेन आया. पहले तो उसका हाथ कुछ फील नहीं कर रहा था, जब वो जोर जोर से मारा तो उसके हाथ में एक तो पेन का सेंसेशन आया, which was painful, लेकिन उसको तब भी अच्छा लग रहा था. क्यों अच्छा लग रहा था उसको, पेन अच्छा लग रहा था क्यों नवीन, क्यों लग रहा था पेन अच्छा? क्योंकि सर सेंसेशन हो रहा, फील हो रहा उसको, मैंने उसको लगा कि वो जान तो आई हाथ में भाई, मार रहा था तो थोड़ा सा जिंदा, मतलब जिंदा है तो दिया जल रहा था उसका. ठीक है, चलो आगे. He stripped the He stripped the mitten from his right hand and fetched forth the birch bark. He exposed the exposed fingers were quickly going numb again. Next, he brought out his bunch of sulfur matches, but the tremendous cold had already driven the life out of his fingers. माने उसने बेचारे ने इतना झटका झटका करके उसका हाथ थोड़ा सा नॉर्मल हुआ, जैसे ही हाथ नॉर्मल हुआ उसने अपना मिटन से ऐसे दांत को टाना ग्लव्स को, और फटाक से उसने एक ब्रांच पकड़ा, लेकिन जब तक ब्रांच पकड़ता फिर ठंडा था, इतना ठंड पड़ा हुआ है. ठीक है, तो उसने जैसे ही अपना वो सल्फर का स्टिक, जो मैच स्टिक निकालने की कोशिश की, फिर से वो ही आ गया. ही वेंट बैक टू जीरो. जीरो क्या, फिर -75 में चला गया. द एक्सपोज्ड फिंगर जो था वो फिर से नम हो गया. ठीक है, क्या करेगा. इन द एफर्ट टू सेपरेट वन मैच फ्रॉम द अदर द होल बंच फेल इन द स्नो. क्या समझा, वो एक मैचस्टिक निकालने के चक्कर में गया और सारा का सारा मैचस्टिक स्नो में गिर गया. ही ट्राइड टू पिक इट आउट ऑफ द स्नो बट फेल्ड. उसको स्नो से निकालने की कोशिश किया पर फेल हो गया. क्यों फेल हो गया, क्योंकि कैसे पकड़ेगा, नहीं समझा. द प्रॉब्लम इज द फिंगर्स आर नॉट बेंडिंग, हाउ विल ही होल्ड इट. द डेड फिंगर्स कुड नाइदर टच नॉर क्लच. ही वॉज वेरी केयरफुल. He drove the thought of his freezing feet and nose and cheek out of his mind, devoting his soul